हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बैक माय चैनल टेक्निकल रिसर्च। तो आज हम लोग इस ब्लूटूथ की ये वायर को चेंज करने वाले हैं। ये वायर देख सकते हैं कितनी काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है ये सब पूरा। तो आज हम लोग इसको चेंज करने वाले हैं। तो चलिए अब इसको हम फटाफट से खोल लेते हैं। तो अब ये हमारा खुल चुका है। अब इसके वायर को निकालते हैं हम लोग। इसके वायर को हम लोग निकाल के इसके इस लीड को निकाल के इस लीड को हम लोग इंस्टॉल करेंगे। ये एक ख़राब टूटी हुई लीड है, तो ये देख सकते हैं, इसी में से हम लोग इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए पहले इसकी हम लोग सोल्डरिंग हटा लेते हैं, फिर उसके बाद में इसको लीड को हम लोग जोड़ते हैं। तो अब इसको हम लोग अनसोल्डरिंग करते हैं इसके वायर को। तो ये रहा इसका स्पीकर का वायर। पहले ये दो वायर को हम लोग अनसोल्डरिंग करेंगे, ये देख सकते हैं। अब इधर प्लेट में इन दो वायर को हम लोग अनसोल्डरिंग करेंगे। ठीक, तो ये अनसोल्डरिंग हो गई। अब इसके वायर को हम लोग निकालेंगे। तो इसके वायर को हम लोग सिंपली ऐसे खींच के ऐसे कुछ निकाल लेंगे। तो फाइनली इसका वायर हम लोगों ने निकाल लिया है। अब इसको साइड में रखते हैं और इसको खोल के फिर इसको खोल के अब इसमें का हम लोग और लीड निकालते हैं। को अब हम लोगों ने अनसोल्डर कर लिया है। अब इसके वायर को हम लोग उसमें सोल्डरिंग कर देंगे ब्लूटूथ में अपने। तो चलिए अब इसको हम उसमें सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो पहले सब साइड में हटाते हैं। लीड के वायर को इसमें डाल देंगे। तो पहले मैं इसको इसमें डाल देता हूँ, फिर उसके बाद में इसको सोल्डरिंग करेंगे। तो गाइस अब इसके वायर को हम लोगों ने लगा लिया है। तो अब हम लोग इसकी सोल्डरिंग करते हैं। तो गाइस अब इसका कनेक्शन हो चुका है। अब हम लोग इसको फटाफट से बंद करते हैं। तो गाइस अब ये बंद हो चुका है। तो वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो। बाय बाय।